धप्पा धप्पा। ओ कहाँ छुप के बैठी है। चलो भाई इसे जोई को लेके चलते हैं। हमने मार्केट से खरीद लिया जोई को, चलो लेके चलें। जोई चलो लो, ये चलो भाई लेके चलते हैं जोई को, हमने खरीद लिया। अरे कहाँ घुसती रहती है देख, ऐसी जगह बैठने में से तो बड़ा मजा आता है जोई। ना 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 निकलने की ना, ये देख। ओ भाई इस फॉर्च्यूनर निकाल लिया, थोड़ा घूम के आते हैं भाई। मन कर रहा था कि थोड़ा सा घूम के आए भाई, काम वाम करा दिया, काफी ज्यादा थक गए हैं तो थोड़ा सा एंजॉय करके आते हैं। तो भाई निकाल लिया हम लोगों ने लेजेंडर और चलते हैं भाई थोड़ा। 3 हुआ कि नहीं हुआ? नहीं, अरे यार नहीं हुआ।